आई थिंक सिंगल वन न्यूज़पेपर इज इनफ फॉर यू फॉर होल द वीक. ओके एंड जनरली सर, व्हाट आई हैपेंस, ऑल्सो विल डू इट. अर्लियर आई यूज टू डू इट सर, वेन माई किड्स वर स्मॉल ना, दैट टाइम आई यूज टू टेक वंस इन अ वीक, ओनली संडे संडे, बिकॉज दे हैव हॉलीडे ऑन संडे दैट टाइम. तो बट वेन एज दे ग्रोन दे स्टॉप रीडिंग ऑल दैट. सो वन डे न्यूज़पेपर इज गुड फॉर यू नो फैमिली. रितु हैज कम. गुड आफ्टरनून रितु. And there's earlier I have seen, I have about the weekly newspaper. Weekly newspaper also comes, no? Good afternoon, sir. Good afternoon. This can't be story. Now what happened? Poonam, mute yourself. Nothing. My husband is positive of no COVID-19. Nothing to worry. Nothing to worry. Everything will be fine very soon. The final symptoms are there, so he is taking rest and taking care of everything. Medication is started now. So बस वी आर टेकिंग, आई एम नेगेटिव एंड चीमो ऑल्सो इज नेगेटिव फॉर टेस्ट. सो जस्ट फॉर टेकिंग केयर ऑफ आवर सेल्फ आई एम वेयरिंग मास्क इन होम एंड चीमो ऑल्सो. अरे हैव आई गिवन यू दिस सीडीएम? इफ इफ योर सीसी इज नॉट ऑन प्लीज स्विच ऑन योर सीसी. प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. यस सर. अपर्णा दी, विच चैप्टर डज दिस सेंटेंस बिलोंग? दिस सेंटेंस बिलोंग्स टू B chapter of presence. अरे मैं को ना perfect tense का be present. Yes. Parna, ask the second question to Ritu. Okay, Ritu, what is the subject of this sentence? Prevention is better than cure. There is no subject. Okay, Ritu, you asked to Poonam. Poonam, what is the subject in this question, in this sentence? Prevention should be the subject in this sentence. Okay. You are absolutely right. Ask the next question to Sarika, Poonam. Okay. Is there any helping verb, Sarika? No, Poonam. There is no helping verb. Aparna di, what is the main verb here? This is the main verb here. What is the better here, Ritu? Better is adjective here. Absolutely right. Poonam, what is then here? Then is conjunction here. What is cure here, Sarika? Poonam, cure noun here. Okay, guys, now I am sharing another news, but I will not be visible during this. And you can keep your mobile vertical, not horizontal.
So I'm starting the sharing. Sarika, is it visible to you? Yes, sir. It is visible to me. Sarika, read the heading, please. Men wanted in murder cases, nabbed in UP. Can you tell me the meaning? Sir, I don't know what is the meaning of nabbed. Okay. Please try to guess anybody. UP में एक आदमी मर्डर केस में पकड़ा गया. Yes, correct. अब ladies, you are watching for the purpose of saving the place. They are not using helping verb or main verb during the heading. So, Sarika, remember the God and use the God in the heading and read the heading again. Man is wanted in murder case, nabbed in UP. अच्छा नहीं आए अभी नहीं क्लियर हुआ. अब हम अपर्णा से अगली लाइन पढ़वाते हैं उसमें क्लियर हो जाएगा. A man wanted in multiple cases of murder was captured by the police. Yes. After a shootout here. Now, Sarika, can you put the God in the heading? Yes, sir. Man wanted in murder is murder cases. Is nabbed in UP. Yes. अपन is भी लगा सकते हैं और was भी लगा सकते हैं. Was. हाँ. Man wanted in murder cases was nabbed in UP. Poonam, read the total paragraph by the full stop. Okay, sir. A man wanted in multiple cases of murder was captured by the police after a shootout here. Next paragraph also, sir? No, please translate it. एक आदमी मल्टीपल मर्डर केस में पुलिस द्वारा पकड़ा गया और उसके बाद शूट आउट कर वहीं यहीं पर शूट आउट कर दिया गया. ओके, देयर इज अ लिटिल इनकम्प्लीशन. सो रितु विल रितु अकॉर्डिंग टू यू रितु रीड द कंप्लीट पैरा एंड ट्रांसलेट. ओके ओके सर. अ मैन वांटेड इन मल्टीपल केसेस ऑफ मर्डर वाज कैप्चर्ड बाय द पुलिस आफ्टर अ शूट आउट हियर. कई सारे हत्याओं के केस में एक आदमी जो कि वांटेड था वो पुलिस द्वारा पकड़ा गया और वहीं पर उसको शूट कर दिया गया. कोई और है जो इसमें थोड़ा सा और सुधार करना चाहे? सर, शूट आउट के बाद पुलिस के द्वारा एक आदमी जो बहुत से मल्टीपल केसेस मर्डर केस में इन्वॉल्व था वह पकड़ा गया. Yes, Sarika, you are absolutely right. एक शूट आउट हुआ उसके बाद ढेर सारे हत्याओं के का आरोपी जो कि वांछित था या वांटेड था जिसकी तलाश थी वो शूट आउट के बाद यहाँ पे धर लिया गया. नैब यानी किसी को इस तरह से धर लेना. अपन धर लेना शब्द का प्रयोग सुना होगा कभी. धर पकड़ करना. धर पकड़ बिल्कुल सही.
तो नैव का प्रयोग उसी के लिए किया गया है, यहाँ पे धर लिया गया, और उसमें उन्होंने कंजूसी के कारण भगवान यानी गॉड ऑफ पैसिवाइज नहीं लगाया, तो हम हेडिंग में लगा सकते हैं मैन वांटेड इन मर्डर केसेस वाज नैब्ड इन यूपी। ये मुजफ्फराबाद का समाचार है 10 सितंबर का, मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर। ओके नाउ दिस इज माय टर्न। अच्छा लास्ट टर्न। आई डिड नॉट ट्रांसलेट इट, आई कुड नॉट ट्रांसलेट फर्स्ट। यू कैन रीड द सेकंड। आई वाज रेस्ट। हां तो इट्स माय गो आई थिंक। अपना इट्स माय गो। ओके आफ्टर यू। ओके द अक्यूज्ड मोबिन was carrying a reward of पुलिस ने कहा कि जो आरोपी जो पुलिस ने कहा कि जो आरोपी था मोबिन उसके ऊपर 12,000 का इनाम रखा गया था। गुड, हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं पुलिस ने बताया या पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार मोबिन नामक अपराधी जिस पर जिसके सर पर 12,000 रुपए का इनाम था। अब देखिए ये कितना बढ़िया सेंटेंस है, इसको बताइए। मोबिन वॉज कैरिंग अ रिवार्ड ऑफ ₹12,000। सारिका विच चैप्टर डज दिस सेंटेंस बिलोंग? सर दिस सेंटेंस बिलोंग्स टू पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। हाँ, और इसमें कौन सी विशेषता है जो कंटिन्यूस टेंस में कुछ सेंटेंस दिए थे, कोई बता सकता है एक आध उदाहरण सहित? कंटिन्यूस टेंस का है पर प्रेजेंट सिंपल बताता है, मतलब उसके ऊपर इनाम था, उसके ऊपर इनाम लगा हुआ था, कैरिंग अ रिवॉर्ड। और कोई बताए कुछ विशेष वाक्य हमने दिए थे, याद करो प्रेजेंट कंटिन्यूअस। अरे उस पर 12,000 रुपए का इनाम था। मीन्स दिस सेंटेंस इज शोइंग पास्ट सिंपल टेंस। नो एक्चुअली सर वांटेड दैट सेंटेंस रिलेटेड टू आईएनजी बट इट रिफ्लेक्ट्स एज अ प्रेजेंट सिंपल। अरे नहीं बच्चों, वो कुछ ऐसी क्रियाएं होती हैं जो केवल कंटिन्यूस टेंस में आती हैं और उसमें कंटिन्यूटी कहीं नहीं दिखाई देती। एक आध सेंटेंस तो बताओ याद कर। हाँ लाइक व्हाट अ लवली साड़ी यू आर पुटिंग ऑन, तुमने कितनी प्यारी साड़ी पहनी है। यस गुड। और एक आध बताओ बच्चों, कोई दूसरा बच्चा बताए। सर कैन आई? रितु अनम्यूट किया था लेकिन कुछ बोला नहीं, उसने चुप रह गई। रितु अभी तक अनम्यूट है। थोड़ा डोर खोलने चली गई थी, कोई आ गया समझ इसका। सेंटेंस याद आ गया। ओके चलो दूसरा भी तुम्हें बता दो सारी का। जी why are you putting on ripped pant? Yes. Complete the process. और हाँ तुमने फटी हुई जीन्स क्यों पहनी हुई है? Yes. फटा हुआ पैंट क्यों पहने? You are looking great today. Yeah, it is lying on the sofa. वह सोफे पर पड़ी है। Good. पूनम को याद आया या नहीं आया? अपर्णा को याद आया नहीं आया?
आई सेड ना शी इज लुकिंग नाइस, वो अच्छी दिखती है ऐसा. एक्चुअली इस पे हम फिर से एक बार बता दें, नहीं, यू आर लुकिंग ग्रेट टुडे, मैं अच्छी दिखती हूँ. इसका अगर तुम लोग भूल गए तो फिर से सुन लो। लुक क्रिया का प्रयोग कंटिन्यूटी में उचित नहीं माना जाता है। यू लुक ब्यूटिफुल टुडे, ये ऐसा बोला जाने वाला सेंटेंस है। और कल ही हमने किसी सीरियल वगैरह में देखा था, फोटो नहीं ले पाए, उसमें हीरोइन पूछती है हाउ डू आई लुक, और मीनिंग निकल रहा था मैं कैसी लग रही हूँ। हाउ डू आई लुक, इफ यू हैव एनी पेपर यू कैन राइट इट डाउन। हाउ डू आई लुक टुडे, आज मैं कैसी लग रही हूँ। यू लुक नाइस, ये प्रेजेंट सिंपल में बोला जाता है, लेकिन इसका मीनिंग प्रेजेंट कंटिन्यूअस में निकलता है। यू लुक ब्यूटीफुल टुडे, तुम आज अच्छी लग रही हो। आर यू ड्राइविंग योर कार योर सेल्फ, ये भी उसमें. नहीं ये नहीं है बेटा, और बताइए और सारिका ने तो पेज खोल लिया है ऐसा लगता है, तो एक के बाद एक बताते जा रही है सारिका। राइट, यस चलो तो इज नॉट स्पीकिंग एट ऑल. नहीं, नहीं, ये भी नहीं है बेटा। व्हाई आर यू Why are you standing over there? तुम वहां क्यों खड़े हो? यस, व्हाई आर यू स्टैंडिंग ओवर देयर, तो वहां क्यों खड़े। The priest is sitting cross-legged. यस, पंडित जी पालती मारकर बैठे हैं. पंडित जी पालती मार कर बैठे हैं। खड़े होना, बैठना, पहनना, इस तरह की क्रियाएं प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ही प्रयोग होती हैं। परफ्यूम, तुम कौन सा परफ्यूम लगाए हो, ऐसा सेंटेंस भी होगा उसमें। किसी को दिख गया हो तो बोलो। Which perfume are you wearing? यस, इसमें वेयर का प्रयोग होता है। तुम में से किसी ने भेजा भी था एक स्क्रीनशॉट, शायद अपर्णा ने। हाँ, कलर का हेयर कलर. यस, मॉडल इज वेयरिंग दिस टाइप ऑफ कलर ना, नंबर. यस, हाँ, स्पीकिंग एट ऑल, वह कुछ बोल ही नहीं रहा. नहीं ये नहीं है, नहीं, ये नहीं होगा. इसमें हाँ तो रहा दिख रहा है बेटा। हाँ जी. हरी अप, हैंगिंग यू आर बीइंग लेट, नहीं, ये भी नहीं है, वो ये भी हैंगिंग वाला नहीं है. सब। हाँ, इट इज हैंगिंग इन द स्टडी, वो अध्ययन कक्ष में टंगी हुई है. यस हाँ, व्हाई आर यू पुटिंग ऑन द टी शर्ट इन साइड आउट, बेटा तुमने यस, उल्टी टी शर्ट क्यों पहनी है? गुड इनसाइड गुड आउट. इट इज बीइंग अ कॉमन फैशन, या एक कॉमन फैशन हो गया है. नहीं बेटा, ये तो कंटिन्यूटी बताता है, ये एक कॉमन फैशन होता जा रहा है। तुम लोग चाहो तो ग्रुप में ही या पर्सनली सेंटेंस से शेयर कर सकते हो एक दूसरे के, जैसे द वर्क ऑफ सारिका इज टोटली अप टू डेट एंड हर हैंड राइटिंग इज ऑल्सो गुड, मीन्स रीडेबल, सो शी कैन शेयर, यू कैन आस्क हर टू वट एवर यू नीड। ओके, नाउ लेट्स कम बैक टू द रीडिंग। हुज गो इज दिस? सपर्णा ओके, दीदी इसको. ही से शुरू करना है पढ़ना। हाँ, मेरा ये इसमें बीच में आ रहा है, समझ नाउ नहीं रहा. एक आर यू मिनट. वर्टिकल और हॉरिजेंटल?
वर्टिकल, यू शुड बी वर्टिकल. ही वॉज कॉट नियर अ मिल एट काटोली इन द डिस्ट्रिक्ट ऑन सैटरडे नाइट आफ्टर सफरिंग अ बुलेट वॉन्ड ड्यूरिंग द शूटिंग. ही वॉज अच्छा ही वॉज कॉट नियर अ मिल एट काटोली खाटोली इन द हाँ डिस्ट्रिक्ट ऑन सैटरडे नाइट आफ्टर सफरिंग अ बुलेट वॉन्ड ड्यूरिंग द शूटिंग. बहुत शनिवार की रात को, यस. शनिवार की रात को उसको वहां खातोली के डिस्ट्रिक्ट के पास मिल के पास पकड़ा गया जब वो ये शूटिंग के समय बुलेट से घायल हो गया था. उस समय उसको वहां पे काटोली के पास के डिस्ट्रिक्ट के पास एक मिल के पास पकड़ा गया. काटोली के डिस्ट्रिक्ट में ओके, इट विल डू. एकदम सही अनुवाद करना जरूरी नहीं है. मेन चीज सब लोग देखते जाए, मतलब रीडिंग में ये ना हो कि आपका फोकस पैसिवाइज से हट जाए. ही वॉज कॉट, कितने खूबसूरती से पास्ट सिंपल का पैसिवाइज यहाँ प्रयोग किया गया है. ही वॉज कॉट, उसे पकड़ा गया, उसे धर लिया गया. नियर अ मिल, एक मिल के पास छिपा हुआ था, खाटोली में, इन द डिस्ट्रिक्ट ऑन सैटरडे. अब जिसकी भी बारी है वो लास्ट लाइन पढ़ दे. सर इट्स माय गो फॉर हेल्प फॉर लूटिंग टूरिस्ट इन नहीं बेटा, ये टू लाइन उसका द बाकी है. अच्छा ही वॉज एडमिटेड टू द डिस्ट्रिक्ट हाँ हॉस्पिटल. वह डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वह जिले के हॉस्पिटल में भर्ती किया गया था. हाँ पूनम, प्रेस और सारिका, तुम लोगों में से किसी ने सवाल किया था कि व्हाट इज द यूज ऑफ पैसिवाइज. नाउ यू आर गेटिंग द आंसर योर सेल्फ. नो, सर द क्वेश्चन वॉज माइंड. सो दिस इज द यूज ऑफ रियल पैसिवाइज. और दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें बाय का प्रयोग ना के बराबर मिल रहा है. मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि बाय का प्रयोग कहीं नहीं देखने मिलेगा, लेकिन अधिकतर रियल पैसिवाइज में बाय का प्रयोग नहीं होता है. तो आप ये पूरी तरह से बाय वाले पैसिवाइज को, अगर अब अभी तक आप बाय को ही पैसिवाइज मानते थे, तो उससे आप छुटकारा पा लीजिए, बाहर आ जाइए. ही वॉज एडमिटेड, कितना खूबसूरत सेंटेंस है. उसे एडमिट किया गया. टू, अब टू का प्रयोग देखिए. यहाँ इतनी सी रीडिंग में हमारे वोकेबलरी इम्प्रूव हो रही है. पूनम, रीडिंग इज द बेस्ट वे टू इम्प्रूव योर वोकेबलरी, एंड इट इज नॉट नेसेसरी बच्चों की रीड ओनली न्यूज़पेपर. वॉट एवर यू लाइक, इफ यू लाइक रीडिंग स्टोरीज यू कैन गो फॉर इट, इफ यू लाइक रीडिंग नॉवल्स यू कैन गो फॉर इट. एंड विद इन इवन अ लाइन यू विल डेफिनेटली इम्प्रूव योर वोकेबलरी. लाइक हियर वी हैव सीन कैप्चर्ड वर्ब इज यूज्ड नाइसली, नैब्ड वर्ब इज यूज्ड नाइसली. सो इफ यू वॉन्ट टू राइट देम डाउन समवेयर, यू कैन कंसल्ट विद देम. लाइक इन द प्रीवियस क्लास आई अप्रिशिएट ऑल द गाइज हु सेंट द मीनिंग्स इमिडिएटली सर्चिंग ऑन गूगल और अनदर डिक्शनरीज. सारिका सेंट अ मीनिंग्स, अपर्णा सेंट अ मीनिंग, रितु एंड ऑल सेंट अ मीनिंग इमिडिएटली. सो दिस विल डेफिनेटली इम्प्रूव योर वोकेबुलरी एंड यू विल कम आउट ऑफ ब्रोकन इंग्लिश. अब सारिका ने नीचे वाली हेडिंग गलती से पढ़ दी थी, लेकिन एक सवाल मन में आ गया होगा
कि हिंदी शब्द को खूबसूरती से इंग्लिश में प्रयोग किया जा रहा है यहाँ। आया क्या? यस सर, लूटिंग। आई थिंक यू ऑल मे बी सरप्राइज टू सी दिस वर्ड इन इंग्लिश फर्स्ट टाइम, नो? सर, आई हैव सीन दिस वर्ड इन इन वन मॉल। हाँ, शॉपिंग मॉल। हाँ, शॉपिंग मॉल। सो आई हैव सीन दिस वर्ड, लूट। दिस इज द एडवांटेज ऑफ लिविंग इन मेट्रो सिटीज। ओके, नाउ लेट मी गिव यू अनदर पिक्चर ऑफ वन डिक्शनरी एंड वी विल रीड इट। And I will send it to you. Is it visible to you? Yes, sir. We have to we have to read green one, no? Yes, highlighted portion. By the way, loot. Whose go is this? हम सभी लोग पढ़ लेंगे वन बाय वन। पूनम गो अहेड। लूट, समथिंग स्टोलन और टेकन बाय फोर्सर, प्लंडर, बूटी एंड सेकेंड मीनिंग मनी, थर्ड थिंग्स ऑफ वैल्यू रिसीव्ड अस गिफ्ट्स और फेवर्स, वी केम होम from the party with a whole bag of loot. इसका मीनिंग बता सकते हो? We came home from the party with a whole bag of loot. हम पार्टी में से घर वापस बहुत सारे गिफ्ट्स के साथ आए। Very nice. बहुत बड़े बैग, गिफ्ट के बैग के साथ आए। Very good. वो तीसरा स्लैंग मीनिंग दिया है। It is used by American people. Generally what happens, we celebrate the birthdays of our children at home, but what happens in Europe, they go to any restaurant or any mall and they celebrate the party and come back home. So is sentence ko hum one by one sabhi padhenge. Sarika, it is your go. We came back. Came home from the party with a whole bag of loot. Should I translate, sir? Please, please. You already translated, no? Ha, she already translated. It is Ritu's go. Ji. Yes, sir. Same, sir. Same sentence. We came home from the party with a whole bag of loot. पार्टी से वापस आए, पूरा बैग भर के, गिफ्ट से भरा हुआ बैग लेकर वापस लौट। हम पार्टी से वापस आए गिफ्ट से भरा हुआ बैग लेकर। पूनम, इट्स योर गो। इट्स माय गो। वी केम होम from the party with a whole bag of loot. हम पार्टी से पूरा भरा हुआ बैग लेके वापस पहुंचे आए। Good. We came home from the party with a whole bag of loot. हम पार्टी से एक गिफ्टों से भरा पूरा बैग लेकर लौटे। Right. गिफ्टों से। हाँ, बिल्कुल ठीक है। सभी क्लासों में ऐसा होता है। उपहारों। ओके, हु रेड फर्स्ट? सारिका रेड फर्स्ट। सारिका, रीड द अनादर सेंटेंस। इन अपर वन पैराग्राफ सर।
नो, स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द रायट्स। इसको पढ़ना, फिर इसके चैप्टर का नाम बताना, फिर हिंदी करना सारी का। सर वेयर इज रिटन स्टोर लूट के ठीक नीचे देखो, ब्रैकेट में प्लंडर। वी वर्ब दिया ना टू रॉब और प्लंडर कहाँ है लूट समथिंग इज स्टोलन और वो वाला नहीं नहीं, ठीक वी केम होम ठीक फ्रॉम द पार्टी के ठीक नीचे। अच्छा हाँ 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 थिंग्स वो वाला ना नहीं, थिंग्स ऑफ स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द रायट्स। स्टोर्स लूटेड ड्यूरिंग। नहीं दिख रहा मुझे कहाँ है लूट चलो समथिंग इज हिस्ट्री की स्टोलन नीचे और लास्ट टेकन लाइन बाय है, फ्रॉड्स एंड वर्ड स्टोर्स हिस्ट्री दिख रहा है ना, वर वर्ड लूटेड हिस्ट्री लूट उसके ऊपर, वर्ड लूट के ऊपर चलो। नहीं दिख हम एक काम टेंथ करते हैं, जो लाइन मत है ढूंढो मत ढूंढो मत ढूंढो, हम पूछते हैं। ऋतु, यस सर वॉट वर लूटेड ड्यूरिंग द रायट्स। स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द राइट्स दंगों के दौरान किन चीजों को लूट लिया गया? दंगों के दौरान स्टोर्स को लूट लिया गया दुकानों को, है ना। दुकानों अब तुम ये अपर्णा से पूछ लो। अपर्णा व्हाट वर लूटेड ड्यूरिंग द राइट्स रियॉट्स ना राइट्स रायट्स। राइट्स अच्छा स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द राइट्स राइट्स कंप्लीट द प्रोसेस ऋतु। दंगों के दौरान किसको लूट लिया गया दंगों के दौरान दुकानों को लूट लिया गया पूनम व्हाट वर लूटेड ड्यूरिंग द रियॉट्स स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द रायट्स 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 दंगों के दौरान क्या लूट लिया गया दंगों के दौरान दुकानों को लूट लिया गया सारी का वॉट वर लूटेड ड्यूरिंग द रायट्स। स्टोर्स वर लूटेड ड्यूरिंग द राइट्स दंगों के दौरान क्या लूट लिया गया था? दंगों के दौरान दुकानों को लूट लिया गया था सर इट वॉज हैपेंड सरिता ना व्हेन इंदिरा गांधी वॉज मर्डर्ड आई टेल, वॉज टू यंग बट आई रिमेम्बर यस यू रिमेम्बर, गुड, यस, इट रियली हैपेंस ड्यूरिंग एवरी रायट्स, एवरी रायट। सो सारिका, विच चैप्टर डज दिस सेंटेंस बिलोंग? सर दिस सेंटेंस बिलोंग्स टू पैसिव वॉइस ऑफ पास सिंपल ओके अच्छा, पहले स्टार्टिंग से पढ़ना किसने शुरू किया था? हमने हाँ, तो ये वर्ड हिस्ट्री भी नीचे देखो, पिंक कलर से वर्ड हिस्ट्री लिखा, वो पढ़ दो। जी The word loot comes from a noun with the same meaning in Hindi, a modern language of India. This noun comes from a verb meaning to rob in Sanskrit, an ancient Indian language. अब वी मस्ट बी प्राउड दैट सो मैनी वर्ड्स हैव बीन टेकन फ्रॉम हिंदी। सो रॉब वर्ब इज बेसिकली फ्रॉम संस्कृत, एंड दिस इज द फोटो ऑफ वेबस्टर्स डिक्शनरी। इट इज सो नाइस डिक्शनरी, गिव्स द हिस्ट्री, प्रोवाइड्स द हिस्ट्री ऑफ एनी वर्ड, from where this word comes from. So they have mentioned everything. अब पूरा आप इसमें, इसी दौरान वैसे तो मैं इसको शेयर करूंगा, आप आराम से लिख लेना,
अभी जिसकी दूसरी बारी है, हुज गो इज दिस, प्लीज रीड द कंप्लीट हाइलाइटेड पोर्शन. रितु को ना, रितु आर यू देयर? The word loot comes from a noun with the same meaning in Hindi, a modern language of India. This noun comes from a verb meaning to rob in Sanskrit, an ancient Indian language. Now, whose go is this? It's mine. The word loot comes from a noun with the same meaning in Hindi. A modern language of India. This noun comes from a verb meaning to draw in Sanskrit, an ancient Indian language. The word loot comes from a noun with the same meaning in Hindi, a modern language of India. This noun comes from a verb meaning to rob in Sanskrit, an ancient Indian language. ओके, चलिए एक क्वेश्चन इसमें से करते हैं. इमेजिनरी आंसर देना. आई एम स्टार्टिंग विथ सारिका. सारिका, हाउ मेनी गाइस वर प्लंडर्ड? हाउ मेनी गाइस वर प्लंडर्ड? प्लंडर्ड, what is the meaning of plunder? Same meaning. Acha. There are, acha, I have to answer in numbers, na? Yes. Around 200 people were plundered. कितने लोगों को लूट लिया गया सारिका? सर करीब 200 लोगों को लूट लिया गया. हम दूसरा हिंदी भी पूछ लेते हैं, कितने लोग लूट गए? सर करीब 200 लोग लूट गए. ओके, अब तुम इसको रॉब से पूछ लो. जी, अपर्णा दी, हाउ मेनी गाइस वर रॉब्ड? साइका, आई थिंक सो मेनी guys were robbed. दी, कितने लोगों को लूटा गया? मेरे ख्याल से बहुत सारे लोग लूट गए. अपर्णा, तुम प्लंडर से पूछ लो. ओके, पूनम, हाउ मेनी स्टोर्स वर प्लंडर्ड? अपर्णा, सो मैनी थाउजेंड्स स्टोर्स वर प्लंडर्ड ड्यूरिंग दिस इंसिडेंट. कितनी दुकानें लूट ली गई? हजारों दुकानें लूट ली गई इस दौरान. ओके, शुड आई आस्क टू रॉब सर विथ वर्ड रॉब? यस यू कैन टू रितु. Ritu? Yes, Pune. Sir, should I ask who was robbed? Okay, anything you can ask, no problem. Okay, who was robbed, Ritu? More than 1 lakh people were robbed. Ritu, कौन लूट लिया गया था? 1 लाख से ज्यादा लोग लूट लिए गए थे. रितु, यू कैन आस्क सारिका एनी क्वेश्चन. ओके, सारिका, हाउ मेनी पीपल वर प्लंडर्ड इन दैट केस? दी अप्रोक्सीमेटली 500 शॉपकीपर्स were plundered in that case. सारी, तो उस केस में करीब कितने लोग लूट लिए गए थे? दी, इस केस में करीब
500 दुकानदार, लगभग 500 दुकानदार लूट लिए गए थे। Okay, guys, I'm removing this picture from here. Before removing, if you have any question, you can ask. Or you can ask tomorrow as well. After reading it properly, you can put the question in WhatsApp as you. Should I? जी सर। ऐसा कुछ तो नहीं है इसमें जो तुरंत पूछने की इच्छा हो रही हो, समझ में ना आया हो? No, sir. No, sir. Okay. Sir, plunder is already English word for loot, no? ये उस लाइन में देखो ना, वहाँ वर्ब के रूप में दिया है टू रॉब, बट ऑलरेडी इन इंग्लिश डिक्शनरी ना, दिस इज द प्लंडर वर्ड। यस, दिस इज इंग्लिश वर्ड। देन दे आल्सो अडॉप्टेड द वर्ड ऑफ रॉब एंड लूट। रॉब कम्स फ्रॉम संस्कृत। हाँ, एंड लूट फ्रॉम हिंदी। यस। व्हेन हैव ऑलरेडी प्लंडर वर्ड फॉर द लूटिंग और फॉर रॉबिंग, so why did they adopt loot and rob? Unka marzi. Yes, maybe that's why they have adopted. India maybe they liked those words, that's why they adopted. Okay. So should we come back to another picture? What is the time, ladies? Please inform me when it is 2 o'clock, okay? Sir, it's 1:50 now. 1:50. Okay. Whose go is this? I don't know. Please read the heading. I think it's Radhika's go, no? Okay. Four held for looting tourist in Udhampur. अब इसको सही कर दो, भगवान लगा के गॉड ऑफ पैसिवाइज। फोर हेल्ड फॉर लूटिंग, फोर हेल्ड फॉर लूटिंग टूरिस्ट, नहीं फोर सर, फोर वर हेल्ड। यस, फोर वर हेल्ड। अब देखिए, फॉर प्रपोजिशन है तो उसके बाद मजबूरी में क्या बनाना पड़ रहा है उनको? नाउन। नाउन तो फोर वर हेल्ड लूटिंग टूरिस्ट इन उधमपुर। ट्रांसलेट कर दो सरिका जी। उधमपुर में चार टूरिस्ट को मतलब लूटने के जुर्म में पकड़ा गया। नहीं, थोड़ा सा गलत है सारिका। चार टूरिस्ट को उधमपुर में चार टूरिस्ट लूटने के जुर्म में पकड़े गए। नहीं, अभी भी थोड़ा लूटने वाले उधमपुर में पकड़े गए। उधमपुर में चार लोग टूरिस्ट को लूटने के जुर्म में पकड़े गए। हाँ, चार लोगों को पकड़ा गया। फोर वर जी जी, चार लोगों को उधमपुर में टूरिस्ट को लूटने के जुर्म में पकड़ा गया। अब कितने आसानी से ये लोग, फोर को इन्होंने सब्जेक्ट ले लिया। फोर वर हेल्ड, चार लोगों को पकड़ा गया, किस लिए? फॉर लूटिंग टूरिस्ट। कहा? इन उधमपुर। उधमपुर में Whose go is this? उधमपुर में उधम मचा रहे थे। उधम मचा रहे थे, ऋतु भी उधम मचा रहे थे। Whose go is this? It's my go. Police have arrested four people for net money and an ATM card from tourists in Udhampur
डिस्ट्रिक्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर? कश्मीर डिस्ट्रिक्ट में, जम्मू एंड कश्मीर के उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में पुलिस ने 4 लोगों को स्नैचिंग मतलब चेन खींचने के और एटीएम से मनी कार्ड, ये एटीएम से मनी नहीं, एटीएम से मनी निकालने के जुर्म में पुलिस ने अरेस्ट किया। वेरी वेल। अब इसी को अपर्णा तुम पढ़ो और अपने हिसाब का हिंदी बताओ। Police have arrested 4 people for snatching money and an ATM card from tourists in Udhampur district of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir ke Udhampur district mein 4 logon ko snatching matlab paise chinne aur ATM card chinne ke jurm mein टूरिस्ट से पैसे और एटीएम एटीएम कार्ड छीनने के जुर्म में अरेस्ट किया गया। पुलिस ने अरेस्ट किया। हाँ, यहाँ सब्जेक्ट पुलिस है। और देखिए दोस्तों, कभी चर्चा हुई है कि पुलिस सिंगुलर नंबर है कि प्लूरल? यस सर, पुलिस प्लूरल प्लूरल नंबर है और पुलिसमैन सिंगुलर है। यू हैव अर्लियर टोल्ड अस It was told. Yes. इसको बिल्कुल अलग श्रेणी में रखते हैं पढ़ना, सीधे सीधे बोलते हैं जैसे चिल्ड्रन इज अ प्लूरल नंबर, लाइक दैट पुलिस इज अ प्लूरल नंबर सब्जेक्ट। पुलिस इज कमिंग इज रॉन्ग, पुलिस आर कमिंग भले ही अजीब अजीब लगे, बट पुलिस आर कमिंग, इसलिए उन्होंने हैव लगाया है क्योंकि प्लूरल नंबर है, नहीं तो हैस लगा देते। तो ऋतु तुम्हारा थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, अपर्णा ने सर, वो मुझे लगा चेन स्नेचिंग हो रही है और एटीएम कार्ड से पैसे निकाल रहे, कुछ ऐसा दिमाग हो गया था सर। वो अपन अधिकतर चेन स्नेचिंग शब्द सुनते हैं इसलिए हाँ दस सर, मनी और स्नेचिंग और एटीएम कार्ड स्नेचिंग के जुर्म में। अभी अपन आगे के न्यूज में पढ़ेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। हुज गो इज दिस? नेक्स्ट पैराग्राफ। यस, विनोद कुमार फ्रॉम मध्य प्रदेश लॉज्ड अ कंप्लेन एट उधमपुर पुलिस स्टेशन ऑन सितंबर 7, स्टेटिंग दैट ही एंड हिज फैमिली मेंबर्स वर रॉब्ड व्हाइल दे वर रिटर्निंग फ्रॉम अ ट्रिप ऑफ एलियट ले। लेह लद्दाख सुना होगा, उन्हीं में से एक है। यस सर, ले ले। ओके, आदम पूनम। यस सर, ट्रांसलेट। विनोद कुमार जो कि मध्य प्रदेश के हैं, उन्होंने कंप्लेन उधमपुर की पुलिस 7 सितंबर को उधमपुर की पुलिस में कंप्लेन किया कि जब वो ट्रिप से लेह लद्दाख ट्रिप से लौट रहे थे तो उन्हें और वे और उनकी फैमिली मेंबर्स को लूट लिया गया। गुड। अब देखो बच्चों, एफआईआर दर्ज कराना शब्द हम खूब जानते हैं, आज आपको उसकी वर्ब मिल रही है। दर्ज कराना की वर्ब देख ली ना सब ने, समझ गए? नहीं, लॉज्ड। उसका उच्चारण डी साइलेंट रहता है, लॉज। जहाँ लॉज में अपन रुकते हैं ना, उसी को बिल्कुल वर्ब के रूप में यहाँ यूज किया गया है। नाउन के रूप में वो सराय हो जाता है और वर्ब के रूप में दर्ज कराना होता है, और ये सेकेंड फॉर्म यहाँ यूज किया है। विनोद कुमार लॉज्ड अ कंप्लेंट, शिकायत दर्ज की या करवाई या कराई एट उधमपुर पुलिस स्टेशन।
पुलिस उधमपुर पुलिस स्टेशन में 7 सितंबर को। स्टेटिंग, स्टेटिंग मतलब कौन बताएगा? हाँ स्टेटमेंट देना स्टेटमेंट देते हुए या ये बताते हुए, बयान देते हुए बयान देते हुए, वेरी नाइस, बयान देना। दैट ही एंड हिज फैमिली मेंबर्स वर रॉब्ड। यहाँ आपको बड़ी खूबसूरती से पैसे वाइज साफ साफ दिख रहा है, ही एंड हिज फैमिली मेंबर्स वर रॉब्ड, उसको और उसके परिवार वालों को लूट लिया गया। वाइल दे वर रिटर्निंग, दिस इज पास्ट कंटिन्यूस टेंस, फ्रॉम अ ट्रिप टू ले। नाउ हुज गो इज दिस? सारिका। हाँ, कुमार एलिड दैट दे वर ऑफर्ड अ लिफ्ट टू उधमपुर रेलवे स्टेशन इन अ वाइट जाइलो बाय फोर पीपल हु सेड दे वर हेडेड इन द सेम डायरेक्शन पुलिस सेड। पुलिस यस ने बताया कि कुमार सर, ये एलिग्ड क्या होता है? आरोप लगाना, बाजू में कहीं जगह अच्छा हो तो लिख लो। जी, अले अले एलिज, अले पहला फर्स्ट फॉर्म लिखना LLEGE, सेकंड फॉर्म में डी लगेगा, एलिज। अलीज जी। पुलिस ने बताया कि कुमार ने आरोप लगाया था कि जब वे उधम कि उन्होंने उधमपुर रेलवे स्टेशन के पास वाइट जाइलो में चार लोगों ने उन्हें लिफ्ट ऑफर की गुड, और उन्होंने बताया कि वो भी सेम डायरेक्शन में ही जा रहे हैं। गुड। दोस्तों बस दो, एक दो न्यूज़ आप और यू विल हैव ए ग्लांस, अ कपल ऑफ लिटिल न्यूज़ आइटम्स, यू विल बी वेरी इजीली एबल टू अंडरस्टैंड वेदर यू कैन ट्रांसलेट वर्ड टू वर्ड और नॉट। एज आई एम वॉचिंग यू, एज आई एम लिसनिंग यू, यू ऑल आर डूइंग वेरी गुड, यू आर गेटिंग इट। लेकिन मैं फिर भी कुछ चीजें हाईलाइट करना चाहूंगा। कितना खूबसूरत सेंटेंस है, दे वर ऑफर्ड अ लिफ्ट। अ ब्यूटिफुल सेंटेंस ऑफ पैसिव वॉइस। हाँ अपर्णा बोल दो। उन्हें लिफ्ट दी गई। हाँ, दे वर ऑफर्ड ए लिफ्ट। सो जब ऐसा बोलने लग जाओगे पूनम, तो जो अभी थोड़ा बहुत ब्रेकिंग इंग्लिश निकलती है ना मुंह से, कि अब बन ही नहीं रहा ये सेंटेंस कैसे बोले। सो आफ्टर, आई होप आफ्टर 5 to 6 न्यूज रीडिंग, यू विल फील वेरी इजी टू स्पीक सो मेनी थिंग्स। एंड आई वुड लाइक टू मैंशन वन मोर पॉइंट, आफ्टर दिस रीडिंग द बैच गेट्स ओवर, बट यू गाइज आर आई थिंक ज्वाइनिंग द पैटर्न बैच, सो वी विल कंटिन्यू इट फॉर वन मोर मंथ। एंड आई, टू बी फ्रेंक, आई वुड लाइक टू टेल यू, एक्चुअल पैसिव वाइज कॉम्प्रिहेंशन कम्स ड्यूरिंग पैटर्न बैच। रियल पैसिव वॉइस विल बी कॉम्प्रिहेंडेड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ पैटर्न बैच। सो लेट्स कम बैक टू द पैराग्राफ। विनोद कुमार फ्रॉम, न सॉरी, कुमार एलिज्ड, कुमार ने आरोप लगाया पास्ट सिंपल कि दे वर ऑफर्ड अ लिफ्ट, उन्हें लिफ्ट ऑफर की गई टू उधमपुर रेलवे स्टेशन। उधमपुर रेलवे स्टेशन पे वो उतरे होंगे, उनको किसी ने लिफ्ट ऑफर की। सफेद रंग की जाइलो नाम की गाड़ी थी। फोर पीपल हु सेड दे वर हेडेड, इस सेंटेंस को देखिए, दे वर
हेडेड इन द सेम डायरेक्शन. कितने खूबसूरत पैसे वाइज बनाया है, वो भी उसी दिशा में जा रहे. हाँ, उनको भी उसी दिशा में जाना था. देवर हेडेड. अब हम कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं इसमें. सारिका, वेयर वॉज द रैली हेडेड? Where was the rally headed? Let me repeat this question with one conjunction. Thereafter, where was the rally headed? Sir, thereafter the rally was headed in the same direction. Towards लगा दो यहाँ. जी, towards the same direction. सारी का उसके towards बाद the direction. सेम डायरेक्शन. हाँ, कुछ भी लगा दो, नो प्रॉब्लम. टुवर्ड्स द सेम डायरेक्शन. जी, अच्छा सारी का ये बता, उसके बाद रैली किस ओर चली गई? सर, उसके बाद रैली उसी डायरेक्शन में आगे की तरफ चली गई. आप अपने उत्तर बदल सकते हैं, है ना? आस्क द, और चाहे तो रैली की जगह कुछ और भी लगा दें आप सब्जेक्ट. जी, अपर्णा दी लेटर ऑन where was the morcha good head headed good Sarika, later on the morcha was headed towards India gate. Very nice. दी, उसके बाद मोर्चा कहाँ की तरफ चला गया? उसके बाद बिटिया मोर्चा ने इंडिया गेट की तरफ, मोर्चा इंडिया गेट की तरफ बढ़ा. वो भी अच्छा लग रहा था, मोर्चे ने इंडिया गेट की तरफ रुख किया. ओके, आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम पिकनिक पूनम, वेयर योर कंटिजेंट्स वर हेडेड? आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम द पिकनिक इट वॉज हेडेड टूवर्ड्स द रेस्टोरेंट. पिकनिक से आने के बाद तुम्हारा दल जो था वो कहाँ बढ़ा, कहाँ गया? पिकनिक से आने के बाद हमारा दल एक रेस्टोरेंट में गया. ओके, रितु, यस मैम. रेस्टोरेंट में बढ़ा, रेस्टोरेंट की तरफ बढ़ा, की तरफ बढ़ा. व्हाट शुड आई आस्क? ड्यूरिंग विंटर सीजन नहीं, ओके, वेयर वॉज द गर्ल्स गैंग हेडेड आफ्टर द मूवी? यस, आफ्टर द मूवी द गर्ल्स गैंग वर हेडेड टूवर्ड्स their house. मूवी के बाद गर्ल्स गैंग किस तरफ गया था? मूवी के बाद गर्ल्स का, लड़कियों का समूह घर की तरफ गया. अपर्णा, लेटर ऑन वेयर वॉज द ग्रुप हेडेड? Where was the Julus headed? Okay. Julus को क्या कहते हैं? Julus को जुलूस ही कहते हैं. नहीं, उसको कहते हैं procession.
हाँ प्रोसेशन यस द प्रोसेशन वर हेडेड टूवर्ड्स कनेक्टिव नाउन है मंदिर. बेटा, वॉज आएगा इसके साथ। हाँ प्रोसेशन वॉज हेडेड टूवर्ड्स हनुमान मंदिर. वेरी नाइस। उसके बाद जुलूस कहाँ किस तरफ गया? उसके बाद जुलूस हनुमान मंदिर की तरफ बढ़ा. गाइस, शुड वी कंक्लूड टुडे? आई यस सर, ऑलरेडी थैंक यू सर. विल सेंड यू द पिक्चर्स, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन मेंशन इन द व्हाट्सएप और वी विल टॉक टुमारो। बाय। ओके थैंक यू सर. सर बाय बाय. बाय बाय.